सीमा न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। क्लॉक टावर थाना क्षेत्र में चेन स्नैचिंग मामले में एक गिरफ्तार, पुलिस कर रही है मामले की जांच। क्लॉक टावर थाना क्षेत्र में कल दोपहर महिला की चेन टूटने का मामला सामने आया। पुष्कर घूम कर के आ रही थी अपनी बहन के घर। गेट खोलते समय प्रकाश नामक युवक महिला की चेन पर झपट्टा मारकर जाते समय मोहल्ले वासियों ने पीछा किया और प्रकाश को गिरफ्तार किया। पुलिस कर रही है मामले की जांच। चेन की कीमत लगभग 28,000 के आसपास बताई गई। ये सर क्या मामला है और क्या दर्ज हुआ था और किसको गिरफ्तार किया है? देखिए, कल दिन में एक महिला की चेन तोड़ दी थी। काजल नाम की महिला है जो सिंधुवाड़ी में उसकी बहन रहती है। उसके बहन के यहाँ आई थी पुष्कर घूम घाम करके, और वो जब उसकी बहन के घर पे पहुंची तो वो घर के बाहर खड़ी थी। उसकी बहन गेट खोल रही थी। पीछे से एक लड़का आया जो उसकी चैन तोड़ के भगा। उन्होंने पीछा किया। पीछा करने के बाद मोहल्ले वालों ने उसको बताया कि ये प्रकाश नाम का व्यक्ति है, लड़का है जिसने चैन तोड़ी। हम जानते हैं, मनुष्य रोड पर रहता। तो उसमें मुकदमा दर्ज करा। 4:30 के आसपास मुकदमा दर्ज हुआ। फिर हमने मुखबिर की इतला पर इसको राजेंद्र स्कूल से प्रकाश को 9 बजे गिरफ्तार किया। सर इस राजेंद्र के खिलाफ और भी कुछ प्रकरण है क्या पूर्व में? प्रकाश के खिलाफ हाँ नहीं, अभी तक कोई रिकॉर्ड के मुताबिक कोई प्रकरण दर्ज नहीं है। लगभग क्या कीमत होगी चेन की लगभग 28,000 के आसपास कीमत है। क्या नाम बताया आरोपी को पेश करोगे? आज आरोपी को पेश करेंगे। ठीक। आपका परिचय? धर्मपाल SI ICU श्रीगढ़ थाना क्लॉक टावर में। स्टेशन के नजदीक तेल गोदाम में आग लगने से करोड़ों का हुआ नुकसान। स्टेशन के नजदीक तेल गोदाम में सुबह भीषण आग लगने से अफरा तफरी का माहौल बन गया। आग लगने की सूचना पर लगभग 1 दर्जन से ज्यादा गाड़ियां मौके पर पहुंची। NDRF के कर्मचारियों और दमकल कर्मचारियों ने मिलकर आग पर काबू पाया। प्रथम दृष्टया शॉर्ट सर्किट आग लगने का कारण बताया गया। आग लगने के कारण गोदाम में लगभग करोड़ों रुपए का माल जलकर राख हो गया। जानकारी देते हुए अजमेर नगर निगम अग्निशमन दल के सहायक सुरक्षा अधिकारी गौरव तंवर ने बताया कि सुबह आग लगने की सूचना मिलते ही तुरंत अग्निशमन दल के साथ गाड़ियों को मौके पर भेजा गया और विकराल आग पर काबू पाया गया। करोड़ों रुपए का नुकसान सामने आया। सुबह हमें सूचना मिली थी फायर कंट्रोल रूम में कि कोई ऑयल का जो ईटेबल ऑयल है उसके गोदाम में आग लगी हुई। तो हमने तुरंत 4 गाड़ियाँ हमने वहाँ से रवाना कर दी। एक सेदरिया से गाड़ी रवाना कर दी। यहाँ आग आया, देखा है तो आग ज़्यादा थी। कंट्रोल हमने 3-4 गाड़ी लगा के कंट्रोल कर ली इसको। और ये जो इसका जो शेड है वो पिघल के नीचे आ गया था। इसकी वजह से दिक्कत तो आई, मगर हमने पूरा उसको कंट्रोल कर लिया। लगभग अब तक कितने दमकल आए? लगभग हमारी 7 गाड़ियाँ तो हमारी 7-8 गाड़ियाँ हमारी लगी हुई थी और उनके 2-4-5 फेरे भी हो गए। तो करीबन 10-15 गाड़ियाँ हमारी यहाँ लगी। किसका गोदाम है और किस चीज़ का गोदाम? देखो, ये जानकारी तो मुझे नहीं है किसका गोदाम है। मालिक खुद यहीं पे है और उनसे हम जो भी इस बिल्डिंग का इंस्ट्रक्शन है वो हमने लिया है, उसी हिसाब से हमने आपको बुझाया। इतना बड़ा ऑयल का गोदाम है, कोई फायर इक्विपमेंट आसपास में कहीं भी नहीं है, पीछे रेलवे नहीं, हमें नहीं दिखा यहाँ पे कोई भी इक्विपमेंट हमें नहीं दिखा। तो किसी तरीके कोई मतलब इस तरीके की कोई एक्शन लिया जाता है कि कभी आगे वो आगे की अभी आग बुझाने का काम कर रहे हैं, उसके बाद जो आगे कार्रवाई होगी वो करेंगे। कोई कारण आया सामने? कारण अभी तक कोई सामने नहीं, क्योंकि हम तो अभी आग बुझाने का काम करेंगे। उसके बाद की बात है, जो अगर कारण वगैरह जो भी जाँच करनी होगी वो हम करेंगे। कोयली आग लगी सर। हाँ, सूचना मिली थी फायर ऑफिस से हमको 5:40 पे कि दोरे रेलवे स्टेशन के पास में ऑयल डिपो पे आग लग गई है। तो अब वहाँ तुरंत पर वहाँ से पहुँचे। फिर हम फायर ऑफिस गए हैं, फायर की गाड़ी लेकर के हम 10 मिनट में यहाँ पहुँचे हैं। फिर आग पे काबू करने की पूरी कोशिश की गई है और कोशिश में हम कामयाब हैं। 90% लगभग आग बुझ चुकी है। आग पे काबू पा लिया गया है। आए थे जब क्या स्थिति होती है? आग बहुत ज़्यादा विकराल रूप था गाड़ी का, इसमें आग काफ़ी लगी हुई थी। फायर ब्रिगेड की कितनी गाड़ियाँ आई हैं? लगभग 15 गाड़ियाँ आई हैं। नुकसान वगैरह कितना हुआ? नुकसान की सुनाई में आ रहा है लगभग 1 करोड़ रुपये। कारण क्या चला? कारण क्या सर हमें पता नहीं है, सुनाई में तो शॉर्ट सर्किट है, बाकी तो कुछ ध्यान नहीं है। कितने लोग आए थे आप टीम में? 8 लोग आए हम सर। आपका नाम? कुलदीप कुमार, सिविल वॉलंटियर। महाराणा प्रताप की 482वीं जयंती के अवसर पर पुष्कर घाटी स्थित महाराणा प्रताप स्मारक पर मुख्य कार्यक्रम आयोजित किए गए। प्रतीक महाराणा प्रताप की 482वीं जयंती के अवसर पर मुख्य समारोह पुष्कर घाटी स्थित महाराणा प्रताप स्मारक पर आयोजित किया गया। वह समारोह अजमेर विकास प्राधिकरण, नगर निगम अजमेर, राजस्थान क्षेत्रीय महासभा अजमेर, भारतीय इतिहास संकलन समिति एवं
भारत विकास परिषद के संयुक्त तत्वाधान में आयोजित हुआ। महाराणा प्रताप के त्याग और बलिदान को जन जन तक पहुंचाने के उद्देश्य से आयोजित इस कार्यक्रम में नगर के जनप्रतिनिधि, गणमान्य और प्रबुद्ध नागरिकों ने महाराणा प्रताप की मूर्ति पर पुष्पांजलि अर्पित की। समारोह के दौरान विभिन्न प्रतियोगिता के विजेताओं को पुरस्कृत किया गया। शौर्य और संघर्ष के प्रतीक इस मेवाड़ की, राजस्थान की पुण्य धरा पर विजुगुषु प्रवृत्ति के धनी, जिन्होंने आजीवन कभी भी मुगलों की दास्तां स्वीकार नहीं की, उनसे संघर्ष किया और अपना शासन, अपना राज्य पुनः स्थापित किया। ऐसे प्रातः स्मरणीय महाराणा प्रताप की आज 482वीं जन्म जयंती है और इसके उपलक्ष्य में यहाँ पर कार्यक्रम आयोजित किया गया और मैंने भी यहाँ आकर के अपने जो उनको सादर वंदन और नमन करते हुए उनको पुष्पांजलि अर्पित की है। निश्चित रूप से महाराणा प्रताप जो कि महान है, जिनके नेतृत्व में इस देश ने कभी गुलामी की दास्तां स्वीकार नहीं की, लगातार उनके संघर्ष के प्रतीक वो बने रहे और विजेता होकर के हमारे आज के बच्चों को, हमारे भविष्य को, हमारी युवा पीढ़ी को संदेश देते रहे कि जननी जन्मभूमि स्वर्गादपि गरीयसी, स्वर्ग से भी ज़्यादा प्रिय जो है हमारी जननी, हमारी माता है, हमारी मातृभूमि है और उसके लिए सब कुछ निछावर करने के लिए हमेशा तत्पर रहता हूँ। ऐसे मैं महाराणा प्रताप को नमन करता हूँ। सम्राट पृथ्वीराज चौहान महाविद्यालय युवाओं ने महाराणा प्रताप को किया नमन। और साहसी महाराणा प्रताप की आज 482वीं जयंती है और शौर्य और संघर्ष के प्रतीक महाराणा प्रताप की जयंती के उपलक्ष्य में सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय में छात्र नेताओं द्वारा उनकी मूर्ति पर माल्यार्पण कर उन्हें नमन किया। जब तक सूरज चांद रहेगा प्रताप तेरा नाम रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा प्रताप तेरा नाम रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा प्रताप तेरा नाम रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा प्रताप तेरा नाम रहेगा, लगाओ जब तक सूरज चांद रहेगा प्रताप तेरा नाम रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा प्रताप तेरा नाम रहेगा। प्रताप अमर रहे, जब तक सूरज चांद रहेगा प्रताप तेरा नाम रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा प्रताप तेरा नाम रहेगा। महाराणा प्रताप अमर रहे, महाराणा प्रताप अमर रहे, महाराणा प्रताप अमर रहे, जब तक सूरज चांद रहेगा प्रताप तेरा नाम रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा। एक शॉट और करवा दो। प्रताप जी की जयंती मनाई यहाँ पर और जिस तरह से महाराणा प्रताप जी ने देश में जो वीरता का, दृढ़ संकल्प का जो उन्होंने संदेश दिया पूरे युवाओं को, देश के भारत को, वो आज हम युवाओं को सोचने की आवश्यकता है। जिस तरह से उन्होंने मेहनत करके कभी हार नहीं मानी, हल्दी घाटी का युद्ध था, छोटी सी सेना थी, बड़ी बड़ी सेनाओं को, मुगलों की सेनाओं को उन्होंने पराजित किया। जो संदेश है आज, जिस तरह से उन्होंने संघर्ष किया, जंगलों में उन्होंने घास की रोटी खाई, आज हमें उस सोचने की बात है कि हम भी उनके नक्शे कदमों पर चले। उनके जो मार्गदर्शन है उनको हमें भूलना नहीं चाहिए। हम युवाओं को एक साथ एकजुट होकर के कभी भी किसी भी चीज़ में हार नहीं माननी चाहिए। अगर हमें सफलता प्राप्त करनी है तो उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, चाहे हमें उसके लिए कितना भी कुछ करना पड़े। जिस तरह से महाराणा प्रताप जी ने एक संदेश देना चाहते थे कि हम युवाओं को एकजुट रहना चाहिए, और आज जिस तरह से देश में माहौल अराजकता का जो हमें एक दूसरे को तोड़ने पर तुली हुई है ताकतें, उन ताकतों को भूल करके हम सभी युवाओं को, भाईचारों को, सबको, हिंदी, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सब भाइयों को सब भाईचारे के साथ रहना चाहिए। यही संदेश हम भी आज जिस तरह से हमने जयंती मनाई है, हम युवाओं को संदेश देना चाहते हैं कि सबको मिल करके रहना चाहिए, देश को तरक्की में अपनी भागीदारी बननी चाहिए। जिस तरह से महाराणा प्रताप ने संघर्ष किया, वैसे हर युवाओं को देश के लिए संघर्ष करना चाहिए। डेवलपमेंट सोसाइटी की ओर से ग्रीष्मकालीन अवकाश में समर कैंप का उद्घाटन किया गया, जो कि 1 जून से 15 जून तक चलेगा। की ओर से ग्रीष्मकालीन अवकाश में समर कैंप का उद्घाटन किया गया, जो कि 1 जून से 15 जून तक चलेगा। इस समर कैंप के अंतर्गत सभी प्रकार की प्रतियोगिताएं आयोजित की जाएगी, जिसमें मेहंदी, पेंटिंग, रंगोली, क्राफ्ट, डांस, पार्लर, सिलाई आदि प्रतियोगिताएं आयोजित की जाएगी।
क्या कार्यक्रम है? आज ये गुजरात डेवलपमेंट सोसाइटी और नगर निगम की ओर से रामेश्वरम स्कूल में हॉबी क्लासेस का आज उद्घाटन था। ये कैंप 1 से 15 तारीख तक कराया जाएगा, जिसमें विभिन्न तरह के कोर्स यहाँ पर कराए जाएंगे। करीब 150 बच्चों का यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हुआ है। बच्चे आपने जैसा कि देखा कि अंदर हर चीज़ के लिए अलग अलग टीचर रखे हुए हैं, तो वो उनको प्रशिक्षित करेंगे। क्या क्या सिखाया गया आज? इसमें मेहंदी, ब्यूटी पार्लर, आर्ट एंड क्राफ्ट, ड्राइंग, डांस, मेहंदी, ये सारे कोर्स कराए जाएंगे। ठीक, अपना परिचय। मेरा नाम रेखा वर्मा, अध्यक्ष गुजरात डेवलपमेंट। सरोवर में जयपुर घाट पर अज्ञात शव मिलने से फैली सनसनी। पुलिस ने शव को लिया कब्जे में, पुलिस कर रही है मामले की जांच। पुष्कर सरोवर में लाशों के मिलने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। गुरुवार को पुष्कर सरोवर के जयपुर घाट पर अज्ञात शव मिलने की सूचना से इलाके में सनसनी फैल गई। सूचना पर पहुंची पुष्कर पुलिस ने पुलिस मित्र टीम की सहायता से शव को सरोवर से बाहर निकाला। आसपास तलाश करने पर युवक का बैग और कपड़े भी मौके पर मिले। पुष्कर पुलिस के एसआई अमरचंद ने बताया कि शव को राजकीय चिकित्सालय की मोर्चरी में रखवाकर शिनाख्त के प्रयास किए गए। इस दौरान युवक की पहचान अजमेर निवासी 22 वर्षीय लोकेश पुत्र मनोहर लाल के रूप में हुई। पुष्कर थाने के एएसआई अमरचंद ने बताया कि मृतक के परिजनों को मामले की सूचना दे दी है। परिजनों के आने के बाद ही अग्रिम कार्यवाही को अंजाम दिया जाएगा। पुलिस ने बताया कि प्रथम दृश्य पुष्कर सरोवर के गहरे पानी में चले जाने के कारण डूबने से मौत का मामला है। गौरतलब है कि पुष्कर में स्थानीय प्रशासन की लापरवाही के चलते हर बड़े मौके पर श्रद्धालुओं के डूबने से मौत हो जाती है। सरोवर पर गहराई से सावधान रखने के लिए ना तो लाल झंडी लगाई गई, ना ही सरकारी गोताखोर। 2005 को जरिए टेलीफोन इतला मिले कि जयपुर घाट के पास में सरोवर में एक लाश तैरती हुई नज़र आ रही है, जिस पर मैं और थानाधिकारी महोदय श्री महावीर जी मौके पर पहुँचे। मौके पहुँचकर बॉडी को पानी से बाहर निकलवाकर सीएससी चीरघर में सुरक्षित रखवाया गया। तत्पश्चात वारिसानी की तलाश की गई। वारिसानी की तलाश के दौरान पता लगा कि मृतक अजमेर निवासी है। उसी समय उसके वारिसान तलाश करते हुए आए, तब पता चला कि मृतक का नाम लोकेश मनोहर लाल सिंधी है, उम्र 22 साल, निवासी शोभराज होटल के पीछे गुरुनानी मोहल्ला दिल्ली गेट का रहने वाला है। जिसके बाद पंचायतनामा पोस्टमार्टम लाश वारिसान को सुपुर्द कर दी गई। कार्रवाई जारी है। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत। मिलते हैं कल नए बुलेटिन के साथ।